घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं सर्दी, जुकाम, खांसी, इनका एक बहुत ही अच्छा नुस्खा, जिसके इस्तेमाल से आप 2 या 3 दिन के अंदर इन सारी बीमारियों से, इन सारी परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए हमें सामग्री चाहिए सिर्फ केसर और दूध। दोस्तों, केसर सर्दी, जुकाम, खांसी ऐसी चीज़ों के लिए बहुत ही अच्छा और बहुत ही रामबाण उपाय है, बहुत अच्छा विकल्प है। ये सर्दियों के दिन चल रहे हैं दोस्तों, इसमें ये सर्दी, जुकाम, खांसी और ठंडी लग जाना ये बहुत आम बात है। तो इसको मिटाने के लिए केसर एक बहुत अच्छी दवा है। दोस्तों, इसमें ये करना ये है कि आप 1 पाव दूध लें और उसमें 3 या 4 पत्तियां केसर की डालें गर्म दूध में, और उसे 2 या 4 मिनट के लिए, 5 मिनट के लिए उसको रख दें, ताकि वो जो पत्तियां आपने केसर की उसमें डाली हैं वो अच्छी तरह से उसके अंदर मिक्स हो जाए, घुल जाए। उसके बाद इसमें थोड़ी सी मिश्री मिलाकर स्वाद के अनुसार सुबह और शाम दोनों टाइम 1-1 पाव दूध में डालकर 1-1 पाव दूध पिएं, रात को सोते समय और सुबह को। इससे 2 या 3 दिन के अंदर अंदर सर्दी, जुकाम, खांसी या ठंडी का असर बिल्कुल दूर हो जाएगा। और यदि बच्चों को ऐसा हुआ है, बच्चों को सर्दी, खांसी, जुकाम हो गई है, तो उसमें 2 पत्ती केसर की 2 पत्ती लें और दूध उतना जो बच्चा पी सके उसी तरह से उसको भी देना है, ठीक है। और बच्चे के लिए एक काम और करें कि 8-10 पत्तियां केसर की लें और उसको पानी के साथ मिलाकर पीस लें और एक कांच की बर्तन में उसको रख लें, और बच्चे के छाती के ऊपर और माथे के ऊपर उसका हल्का सा लेप कर दें, मालिश सी कर दें उसकी, तो इससे बच्चे को जल्दी आराम मिलेगा। परहेज इसमें ठंडी और खट्टी वस्तुएं ना खाएं, ठीक है, इमली वगैरह ना खाएं, बस इनका थोड़ा सा परहेज करना है। तली हुई चीज़ें ना खाएं और जंक फूड से बचें। दोस्तों, 2 या 3 दिन के अंदर आपको सर्दी, खांसी, जुकाम या ठंडी जो लग गई है उससे बिल्कुल आराम मिल जाएगा और बिल्कुल आप ठीक हो जाएंगे। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हम जल्दी ही फिर लौटेंगे कुछ और नए मर्ज और उनके आसान से उपाय के साथ। यदि आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी ही कर लीजिए, ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियो सबसे पहले। हम जल्द ही फिर लौटेंगे। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।